डॉग वर्सेस लायन। मैं हूँ डॉग और किस में हिम्मत है जो मुझसे मुकाबला कर सके। बाप तो बाप रहेगा, बाप तो बाप रहेगा। तो जितने लोग मुझे पसंद करते हैं वो लाइक सब्सक्राइब और फॉलो करो, वरना इस लायन के सामने हमारी बेइज्जती हो जाएगी। आज तो इस डॉग की बेइज्जती होकर ही रहेगी, क्योंकि लायन को पसंद करने वाले भी लाइक सब्सक्राइब और फॉलो करेंगे। तो देखो यार, मैं एक पालतू जानवर हूँ जिसे लोग अपने घरों की सेफ्टी के लिए पालते हैं, लेकिन मैं तो एक जंगली शिकारी हूँ जिसे पालने की किसी की हिम्मत भी नहीं होती। मैं तो एक वफादार कुत्ता हूँ जो अपने मालिक की जान बचाने के लिए कुछ भी कर सकता है, लेकिन मैं तो इस जंगल का राजा हूँ जो अपने आप से ही किसी का भी शिकार कर सकता है। अच्छा, तो जिसको डॉग पसंद है वो दिल वाले इमोजी भेजो, और जिसको लायन पसंद है वो फायर वाले इमोजी भेजेंगे।